तो मेरा एक दोस्त अभी आ रहा है चेन्नई आ चुका है, अभी वो आ रहा है मेरे पीजी में। तो मैं जा रहा हूँ, रास्ते पे खड़ा रहूँगा ताकि वो जब ऑटो से या कैब से आ रहा है पता नहीं, तो वहाँ से जब आएगा तो मैं उसको रोक लूँ। बहुत बड़ी बड़ी मुर्गियाँ हैं यहाँ पे, दिख रही है, देसी हैं भाई। और वो रहा वहाँ पे पीछे नाती। अभी संगम आ चुका है और वो उसको मैं लेके जाऊंगा मेरे रूम पे। उसके बाद उसने एक पीजी बुक किया है, तो वो देखने जाने वाले हैं हम आज। और लुक एट द गांजा गांजा गांजा। और यहाँ पे मेरा सुबह का ब्रेकफास्ट आके रहता है यहाँ पे। तो सुबह सुबह अगर ब्रेकफास्ट करना है तो हम नीचे आते हैं, यहाँ से एक भूल गया इसमें से एक उठा के लेके जाते हैं। तो अभी मैं ये लेके जाऊंगा मेरे ब्रेकफास्ट के लिए। सो ऑल द पीपल हु हैव सब्सक्राइब फॉर द फूड इन जोलो क्रूज, दे फाइंड दिस बॉक्स फॉर ब्रेकफास्ट, एंड हु हैव नॉट सब्सक्राइब दे विल नॉट गेट दैट। फ्रेश होएगा, फिर उसके बाद हम लोग जाएंगे इसके लिए अच्छा सा पीजी ढूंढने। या ऑलरेडी इसने ऑलरेडी बुक कर चुका है वो पीजी, तो फिर क्या करेंगे हम लोग, बस उसका पीजी देखेंगे। अगर ऑलरेडी बुक कर चुका है तो मुझे इतना आइडिया नहीं है इसने बुक कर लिया है कि नहीं किया है। ये मेरा पीजी है, यहाँ पे फ्रिज है, यहाँ पे किचन का बेसिन है, यहाँ पे डेस्कटॉप है, काम कर सकते हैं कुछ ऊपर यहाँ पे। और ये मेरा रूम, ये मेरा बेड है और ये रोनित का बेड है। पीजी ढूंढना चेन्नई पे थोड़ा सा डिफ़िकल्ट हो रहा है क्योंकि लैंग्वेज का एक बैरियर। सो अभी एक वो चला भी गया, लेट प्रोसेसिंग हो रहा है तुम्हारा। तो क्या हुआ कि यहाँ से अभी हमको लेफ़्ट जाना है। भाई देखिए इधर आ जाओ कहीं। तो अभी उसने बोला हमें कि यहाँ से सीधे चले जाओ और फिर उसके बाद लेफ़्ट लेना है, और डेड एंड के बाद आएगा वो। तो वो ढूंढ रहे, काफ़ी अच्छी अच्छी बिल्डिंग्स है यार यहाँ पे। मैं बेफालतू में जो पेमेंट दे रहा हूँ वहाँ पे, छोड़ो अपनी बात नहीं करते। तो ओह नाइस। मौसम यहाँ का थोड़ा क्लाइमेट चेंज हो रहा, लग रहा बारिश होने वाली है। और अभी हम लोग जो पीजी देखने गए थे वो बहुत ही अच्छा था, लेकिन 10 तारीख तक कुछ भी बेड खाली नहीं है वहाँ पे, तो 10 तारीख के बाद ही मिलेगा। और जो मेरा दोस्त है उसको आज ये क्या होता है भर गया क्या? उसको आज ही शिफ्ट करना है। तो इसके लिए हम लोग इसी ओनर का और एक बिल्डिंग था वो देखने जा रहे हैं, जो कि इस रोड के डेड एंड में है, पूरा एंड में रहेगा वो। तो हम लोगों को पूरा डेड एंड में जाना पड़ेगा। बहुत चलने के बाद एक पीजी मिला, बहुत ही अंदर है वो। ये है भैया वो एपिक पीजी। तो अभी हम लोग जो रूम देखने गए थे बहुत ही कंजेस्टेड था, अच्छा था, लेकिन रेंट थोड़ा ज़्यादा था इसका। और रेंट वाइज भी अगर देखिए तो 10,000 एक, ठीक है रोनो, 10,000 का अगर एक बेड आ रहा है तो भी ठीक है। तो उसका जो प्राइस था ना उतना बुरा नहीं लगा, सही है। लेकिन अगर ऑफिस के थोड़ा और करीब मिलता है तो वो बहुत ही सही रहेगा। देखते हैं आगे अगर कुछ मिलता
मुझे गलत मत बोल, तू खुद को गलत बोल, तू खुद की औकात देख, तू अपनी गर्बान में झांक के देख। पीजी सर्च करते करते टायर्ड हो चुके हैं। तुम लोगों ने ये सोच लिया था कि ये तो कोई नल्ला बेरोजगार है, तो छपरी है, इसको तो जैसे घुमाएंगे वैसे घूमता चला जाएगा।